कब करवाना चाहिए रूट कैनाल? 1. जब दांतों की नसें खराब हो गई हो। 2. जब घिसने के कारण दांत में सनसनाहट हो रही है और फ्लोराइड टूथपेस्ट से बंद न हो। 3. जब संक्रमण के कारण दांत काला पड़ रहा हो या दांत खत्म हो गया हो। आज ही अपना अपॉइंटमेंट बुक करें।